फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते हैं, तो कॉल करते समय जो है आवाज़ नहीं जाती है सामने वाले पर्सन को। तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल के समय अगर आवाज़ नहीं जाती तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है? देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार ना रीस्टार्ट ज़रूर कर लेना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में ये फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है ऐप्स का, ऐप्स पे टैप करना है। अगले पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड ये सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? इस वाले पेज में आपको जो है नीचे की साइड ये एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब आपका एक ये वाला पेज आएगा, इस पेज में आपको स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है? तो आपका कैच के सामने वाला डेटा 0 हो जाता है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम आपको करना है क्या है? आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है, ठीक है? आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम करना क्या है, आपके मोबाइल फ़ोन के नीचे की साइड जो माइक होता है ना छोटा-सा, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, उसमें थोड़ी बहुत धूल-मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज़ जो है नहीं जाती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन के माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है। नहीं तो माइक के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का माइक जो है बिल्कुल खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है कि मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है, जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट। फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका नीचे पेज आता है। इसमें आपको इरेज डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन से जो आवाज़ नहीं जा रही है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?